क्या आप लोग भी वीडियो एडिट करते हो और ऐसे साउंड इफेक्ट की आप लोगों को आवश्यकता ज़रूर पड़ती होगी। इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आप लोगों के लिए इस वीडियो में लेके आया हूँ। इसके लिए आप लोगों को सबसे पहले अपना गूगल ओपन करना और साउंड इफेक्ट करके सर्च कर देना। देन फर्स्ट वाली वेबसाइट पे जैसे टैप करोगे आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। इसके लिए आप लोगों को नीचे स्क्रॉल करना है और इसको आप सुन भी सकते हो यहाँ से। और इनको डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे टैप करना है और ये डाउनलोड हो जाएंगे। ऐसे ही अनोखी टिप्स एंड ट्रिक देखने के लिए हमारे पेज को फॉलो करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।